हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। भगवान की कृपा से आप सब मस्त होंगे, मज़े में होंगे। आपको नववर्ष की शुभकामनाएं। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का जो अपना टॉपिक है वह बड़ा ही सेंसिटिव टॉपिक है। दोस्तों, अक्सर आपने लोगों को देखा होगा, रात में खर्राटे लेते हैं। दोस्तों, खर्राटे की जो समस्या है वह सब लोगों को आम लगती है, लेकिन अगर इसको सही तरीके से सोचा जाए तो दोस्तों ये बहुत ही गंभीर समस्या है। मेरे कहने का मतलब यह है दोस्तों कि जिस व्यक्ति को खर्राटे की समस्या है उसको तो तकलीफ होती है, लेकिन उसके बगल में जो व्यक्ति सो रहा है वह भी परेशान रहता है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस व्यक्ति के खर्राटे की समस्या है, इसका मतलब है कि उसकी जो श्वसन नली है, जो नाक के द्वारा जो अपन सांस लेते हैं, उसमें कहीं ना कहीं कोई विकार है। एक्चुअली अपने जो नाक के यहाँ जो पोर होते हैं वो सूज जाते हैं और अपन श्वास अच्छी तरह से नहीं ले पाते हैं, तब ये चीज़ है जो खर्राटे का अपना रूप ले लेती है। तो दोस्तों, जिस व्यक्ति की ये समस्या है खर्राटों की, वह भी सही तरीके से है जो रात को सो नहीं पाता है, बार बार उसको रात में जगना पड़ता है। और आपने देखा होगा कि जिस व्यक्ति की नींद अगर पूरी ना हो तो मेरे हिसाब से उसका दिन भी है जो पूरी तरह से अच्छा नहीं बीतता। तो दोस्तों, मैं आज आपको ये घरेलू नुस्खे बताऊंगा खर्राटों के लिए, जिसमें आपको अगर ये तकलीफ है तो आप इस तकलीफ से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, मेरे पास खर्राटे के लिए 3-4 नुस्खे हैं, और जिनमें से सबसे अंतिम में मैं जो आपको नुस्खा बताऊंगा वो है रामबाण नुस्खा। तो सबसे पहला दोस्तों, मैं जो आपको नुस्खा बताने वाला हूँ, घरेलू उपाय बताने वाला हूँ, जिस किसी के भी ये खर्राटों की समस्या है, वह व्यक्ति रात में 1 गिलास गर्म पानी करें, और उस गर्म पानी को, मेरे कहने का मतलब है गर्म पानी थोड़ा गुनगुना होना चाहिए। आप उसको थोड़ा सा उबाल लें, फिर उसको थोड़ा सा ठंडा करें और उसको गुनगुना करें, और उस गुनगुने पानी में आप 1 चम्मच शहद मिला लें, अच्छी तरह से उसको आप घोल लें, और रात को सोने से पहले है जो वो पानी आप है जो पी लें। उससे क्या होगा दोस्तों, शहद में चिकनापन होता है, तो आपकी जो श्वसन की जो प्रक्रिया है वो बहुत ही स्मूथ हो जाएगी, और आपके खर्राटे की समस्या है जो धीरे धीरे दूर होने लगेगी। तो प्रत्येक रात को आपको ये कार्य करना है, और इससे आपको रिलीफ जरूर मिलेगी। जब तक आपके खर्राटे आ रहे हैं तब तक आप इसका सेवन करते रहें। दूसरी आपको मैं जानकारी बताना चाहूँगा, आप रात को दूध गर्म करें और उसमें 1/4 हल्दी पाउडर है जो मिला लें, और गुनगुना उसको दूध करके आप उसका सेवन करें। इससे भी आपको है जो खर्राटों से निजात मिलेगी। तीसरा उपाय मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा, दूध के साथ ही है, वो भी प्रक्रिया वो भी दूध के साथ ही है। आपको 1 गिलास दूध लेना है, और उस 1 गिलास दूध में आपको हरी इलायची के 4-5 इलायची के दाने निकालने हैं, और उसको आपको बारीक कूट लेना है, फिर उसके अंदर दूध में डाल देना है। और 1/4 जो अपने टी स्पून होता है, वो 1/4 दालचीनी का पाउडर भी है जो आपको उसमें डाल देना है, और उसको आपको उबाल लेना है। और उबालने के बाद आपको उसको दूध को छान लेना है, और रात को सोते समय आपको वो गुनगुना दूध है जो पी लेना है। उससे भी दोस्तों आपको खर्राटों में निजात मिलेगी।
चौथा उपाय मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप जैतून का तेल है वो भी है, जो अगर थोड़ा सा उसको हल्का करें और अगर आप उसको थोड़ा सा अपने चेस्ट पे रब करें, नाक पे रब करें, गले पे रब करें, प्रत्येक दिन प्रत्येक रात आपको ये कार्य करना है जब तक कि आपके खर्राटे आ रहे हैं। उससे भी इस समस्या से आप छुटकारा पा सकते हैं। अब दोस्तों, अगर इन नुस्खों में से आप ये कुछ कर लें तो बहुत फायदेमंद है। इसके अलावा जो मैं आपको सबसे तगड़ा नुस्खा बताना चाहता हूँ, जो ब्रह्मास्त्र है खर्राटों के लिए, सर्तिया आपके खर्राटों की निजात मिलेगी। मेरे जो बुजुर्ग हैं वो हमेशा कहते हैं आपको ये करना भी चाहिए। वो अब मैं आपको आखिर में बताना चाहूँगा। वो नुस्खा दोस्तों ये है, देसी गाय का देसी घी। देसी गाय का देसी घी, न कि मार्केट में डब्बों वाला घी। मार्केट का डब्बे वाला घी आप कतई काम में न ले। गांव में जो देसी गाय का जो देसी घी है, जिसको अपन बिलोड़ों का घी बोलते हैं, वो आपको लेना है। उसको आपको थोड़ा सा गर्म करना है और उस देसी घी को आपको रात को सोते समय अपने नाक में दोनों दोनों जो नाक के जो दोनों जो छिद्र है उसमें 2 या 3 बूंद इस और 2 या 3 बूंद इस छिद्र में आपको देसी गाय का घी डालना है। दोस्तों यकीनन मैं आपको कहता हूँ, ये जो नुस्खा है वो सबसे बड़ा नुस्खा है, सबसे कारगर नुस्खा है। ये आप जरूर आजमाइए। आप देखेंगे कि खर्राटों के साथ साथ आपको जो हमेशा जो सर्दी जुकाम जो नज़ले की शिकायत रहती है वो भी दूर हो जाएगी। आपको सिर्फ देसी गाय का देसी घी लाना है। अगर आप बाकी के नुस्खे न कर पाए तो आप ये जरूर करें। और खर्राटों के निजात के साथ साथ आपको अगर अस्थमा की शिकायत है, नज़ले की शिकायत है, बार बार आपके अगर आंखों में भी पानी आ रहा है, नाक से भी पानी बह रहा है, आपको नज़ला है, आपको जुकाम है, आपको निमोनिया है, आपको अस्थमा की शिकायत है, यहाँ तक भी आपको यह नुस्खा करने से आपकी ये सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। तो ये रामबाण इलाज आप जरूर करें। बाकी के भी जो मैंने उपाय बताए आप हो सके तो करें। तो ये जो आखिरी वाला नुस्खा बताया, इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ना आपको शहद की ज़रूरत है, ना दूध की ज़रूरत है, ना इलायची की ज़रूरत है, ना दालचीनी की ज़रूरत है। आपको लाना है बिलोड़े का देसी गाय का देसी घी। रात को सोते समय आपको 2 या 3 बूंद दोनों नाक के छिद्रों में आपको डालनी है। आप ज़रूर आप इसका असर देखेंगे। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आगे शेयर कीजिए। तो इसी तरह से मैं नए वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा। दोस्तों प्रणाम।